अस्सलाम वालेकुम। अगर आप मैदे के मरीज़ हैं, आपके सीने में खुराक वाली नाली में जलन होती है और आपको खट्टे ढिकार वगैरह आते हैं, तेज़ाबियत है, आपको खाना सही तरीके से हज़म नहीं होता, तो आप मुख्तलिफ़ किस्म के मार्केट से सिरप लेते हैं, एंटासिड वगैरह लेके आप थक चुके हैं, तो एक बार हाइज़ो सिरप का इस्तेमाल करें। एक एक चम्मच 3 टाइम, इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट आपको मिलेंगे इंशाल्लाह। तज़ाबियत का मसला, जलन या खट्टी ढिकारें आती हैं आपको, ये मसला इंशाल्लाह चंद दिन के इस्तेमाल से ख़त्म हो जाएगा। ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ताकि किसी का फ़ायदा हो सके। अल्लाह के पास।